श्री गणेशाय नमः। श्री जानकी वल्लभो विजयते। जय शंकर। विगत विषाद निषादपति सबहि बढ़ायु छाहु। सुमेर राम मांगे तुरत तरकस धनुष सनाहु। इस प्रकार श्री रामचंद्र जी के लिए प्राण समर्पण का निश्चय करके निषाद राज विषाद से रहित हो गया और सबका उत्साह बढ़ाकर तथा श्री रामचंद्र जी का स्मरण करके उसने तुरंत ही तरकस धनुष और कवच मांगा। बेगहु भायु सजहु सजाऊ सुनिर जाय कदराय नखो। बेगहु भायु सजहु सजो सुनिर जाय कदराय नको। भले नाथ सब कहे सहरखा एक ही एक बड़ा वही करखा। हे भाइयों, जल्दी करो और सब सामान सजाओ। मेरी आज्ञा सुनकर कोई मन में कायरता न लावे। सब हर्ष के साथ बोल उठे, हे नाथ तुम अच्छा, और आपस में एक दूसरे का जोश बढ़ाने लगे। चले निषाद जोहारी जोहारी सूर सकल रन रुचई रारी। सुमिर राम पद पंकज पनहि हाथी बांध चढ़ाए धनहि। निषाद राज को जोहार कर करके सब निषाद चले। सभी बड़े सूरवीर हैं और संग्राम में लड़ना उन्हें बहुत अच्छा लगता है। श्री रामचंद्र जी के चरण कमलों की जूतियों का स्मरण करके उन्होंने भाथियां छोटे छोटे तरकस बांध कर धनुहियों छोटे छोटे धनुषों का प्रत्यंचा चढ़ाई। अंगरी पहरे कोड़ी सिर धरही फरसा बांस सेल समुसरही। एक कुशल अति ओढ़न खाड़े एक कुशल अति ओढ़न खाड़े। कूदहि गगन मन हो छति छाड़े। कवच पहनकर सिर पर लोहे का टोपा रखकर और फरसे भाले तथा बर्छों को सीधा कर रहे हैं, सुधार रहे हैं। कोई तलवार के वार रोकने में अत्यंत ही कुशल है। वे ऐसे उमंग में भरे हैं मानो धरती छोड़कर आकाश में कूद उछल रहे हो। निज निज साज समाज बनाई गोराउत जुहारे जाई। देगे सुघट सब लाए जाने ले ले नाम सकल सन्माने। अपना अपना साज सामान लड़ाई का सामान और दल बनाकर उन्होंने जाकर निषाद राज गुह को जोहार की। निषाद राज ने सुंदर योद्धाओं को देखकर सबको सुयोग्य जाना और नाम ले लेकर सबका सम्मान किया। भायु लावहु धोख जनि आजु काज बड़ मोह। सुनि सरोस बोले सुभट वीर अधीर न होई। हे भाइयों, धोखा न लाना अर्थात मरने से न घबराना। आज मेरा बड़ा भारी काम है। यह सुनकर सब योद्धा बड़े जोश के साथ बोल उठे, हे वीर अधीर मत हो। राम प्रताप नाथ बल तोरे करहि कटक बिनु भट बिनु घोरे। जीवत पाउन पाछे धरहि रुंड मुंड मय मेदिनी करहि। हे नाथ, रामचंद्र जी के प्रताप से और आपके बल से हम लोग भरत की सेना को बिना वीर और बिना घोड़े की कर देंगे। एक एक वीर और एक एक घोड़े को मार डालेंगे। जीते जी पीछे पांव न रखेंगे। पृथ्वी को रुंड मुंडमयी कर देंगे। सिरों और धड़ों से छा देंगे। दीख निषाद नाथ भल टोलू कहो बजाऊ जुझाऊ ढोलू। इतना कहता छेक भई बाए कहो समुनियन खेत सुहाए। निषाद राज ने वीरों का बढ़िया दल देखकर कहा, जुझाऊ लड़ाई का ढोल बजाओ। इतना कहते ही बाईं ओर छींक हुई। शकुन विचारने वाले ने कहा कि खेत सुंदर है अर्थात जीत होगी।
कूड़ एक कह सगुन विचारी, भरत मिलिए न होय हिरारी। राम भरत मनावन जाहि, सगुन काहियत विग्रह नाही। एक बूढ़े ने सगुन विचार कर कहा, भरत से मिल लीजिए, उनसे लड़ाई नहीं होगी। भरत श्री रामचंद्र जी को मनाने जा रहे हैं। शकुन ऐसा कह रहा है कि विरोध नहीं है। सुनि गुह कहे नीक कह बूढ़ा, सहसा करि पछताहि विमूढ़ा। भरत स्वभावशील बिनु बूझे, बड़ी हितहान जान बिनु जूझे। यह सुनकर निषाद राज गुह ने कहा, बूढ़ा ठीक कह रहा है, जल्दी में बिना विचारे कोई काम करके मूर्ख लोग पछताते हैं। भरत जी का शील स्वभाव बिना समझे और बिना जाने युद्ध करने में हित की बात बहुत बड़ी हानि है। गहु घाट भट समिति सब, ले उमरम मिल जाय। बूझ मित्र अरे मध्य गति, तथ तब करी हूँ आय। अतएव हे वीरो, तुम लोग इकट्ठे होकर सब घाटों को रोक लो। मैं जाकर भरत जी से मिलकर उनका भेद लेता हूँ। उनका भाव मित्र का है या शत्रु का या उदासीन का, यह जानकर तब आकर वैसा उसी के अनुसार प्रबंध करूंगा। लखब स्नेहु सुभाय सुहाए, बैरु प्रीति नहीं दुरई दुराए। अस कई भेंट सजोवन लागे, कंद मूल फल खग मृग मांगे। उनके सुंदर स्वभाव से मैं उनके स्नेह को पहचान लूंगा। वैर और प्रेम छिपाने से नहीं छिपते। ऐसा कहकर वह भेंट का सामान सजाने लगा। उसने कंद मूल फल पक्षी और हिरण मंगवाए। मीन पीन पाठीन पुराने, भरी भरी भार कारण आने। मिलन साज सज मिलन सिधाए, मंगल मूल सगुन सो पाए। कहा लोग पुरानी और मोटी पहिना नामक मछलियों के भार भर भर कर लाए। भेंट का सामान सजाकर मिलने के लिए चले तो मंगलदायक शुभ शकुन मिले। देख दूर ते कहे निज नामु, कीन मुनि सही दंड प्रणाम। जाने राम प्रिय दीन असीसा, भरत ही कहो बुझाई मुनीसा। निषाद राज ने मुनिराज वशिष्ठ जी को देखकर अपना नाम बतलाया कर दूर ही से दंडवत प्रणाम किया। मुनीश्वर वशिष्ठ जी ने उसको राम का प्यारा जानकर आशीर्वाद दिया और भरत जी को समझाकर कहा, ये राम जी का मित्र है। राम सखा सुनि स्यंदनु त्यागा, चले उतरि उमगत अनुरागा। गाऊ जाति गो नाव सुनाई, कीन जोहार माथ महिलाई। यह श्री राम का मित्र है। इतना सुनते ही भरत जी ने रथ त्याग दिया। वे रथ से उतरकर प्रेम में उमगते हुए चले। निषाद राजगुरु ने अपना गांव, जाति और नाम सुनाकर पृथ्वी पर माथा टेक कर जोहार की। करत दंडवत देखते भरत लीन हुरलाई। मनहु लखन सन भेंट भई, प्रेम उन हृदय समाई। दंडवत करते देखकर भरत जी ने उठाकर उसको छाती से लगा लिया। हृदय में प्रेम समाता नहीं है, मानो स्वयं लक्ष्मण जी से भेंट हो गई हो। भेंटत भरत ताहि अति प्रीति, लोग सिहाई प्रेम कहे रीति। धन्य धन्य धुनि मंगल मूला, सुर सराहिते बरसहि फूला। भरत जी को अत्यंत प्रेम से गले लगा रहे हैं। प्रेम की रीत को सब लोग सिहा रहे हैं, ईर्ष्यापूर्वक प्रशंसा कर रहे हैं। मंगल की मूल धन्य धन्य की ध्वनि करके देवता उसकी सराहना करते हुए फूल बरसा रहे हैं। लोक वेद सब भाति नीचा, जारु छाछ ले चाहते भरी अंक राम लघु भ्राता। मिलत पुलक परिपूरित गाता। वे कहते हैं जो लोक और वेद दोनों में सब प्रकार से नीचा माना जाता है, जिसकी छाया के छू जाने से भी स्नान करना होता है, उसी निषाद से
अखबार भरकर हृदय से चिपटा कर श्री रामचंद्र के छोटे भाई भरत जी आनंद और प्रेम बस शरीर में पुलकावली से परिपूर्ण हो मिल रहे हैं। राम राम कहिजे जमुहाई, तिन्है न पाप पुण्य समुहाई। यह तो राम लायु लीना, कुल समेत जुग पावन कीना। जो लोग राम राम कहकर जमाई लेते हैं, अर्थात आलस्य से भी उनके मुंह से राम नाम का उच्चारण हो जाता है, पापों के समूह कोई भी पाप उनके सामने नहीं आता। फिर इस गुह को तो स्वयं श्री रामचंद्र जी ने हृदय से लगा लिया और कुल समेत इसे जगत पावन, जगत को पवित्र करने वाला बना दिया। करम नाथ जलु सुर सरि परई, तेहि को कहूँ शीस नहीं धरई। उलटा नाम जपत जगु जाना, बाल्मीकि भय ब्रह्म समाना। कर्मनाशा नदी का जल गंगा जी में पड़ जाता है, मिल जाता है, तब कहिए उसे कौन सिर पर धारण नहीं करता। जगत जानता है उल्टा नाम अर्थात मरा मरा जपते जपते वाल्मीकि जी ब्रह्म के समान हो गए। स्वपच सब रखस जमन जड़, पावर कोल किरात। राम कहत पावन परम, होत भुवन विख्यात। मूर्ख और पामर चांडाल सबर खस यवन कोल और किरात भी राम नाम कहते ही परम पवित्र और त्रिभुवन में विख्यात हो जाते हैं। नहीं अचिर जुग जुग चली आई, के न दीन रघुवीर बढ़ाई। राम नाम महिमा सुर कहाई, सुन सुनी अवध लोग सुख लाई। इसमें कोई आश्चर्य नहीं है, युग युगांतर से यही रीत चली आ रही है। श्री रघुनाथ जी ने किसको बढ़ाई नहीं दी। इस प्रकार देवता राम नाम की महिमा कर रहे हैं और उसे सुन सुनकर अयोध्या में लोग सुख पा रहे हैं। राम सखै मिले भरत सप्रेमा, पूछी कुशल सुमंगल खेमा। देखी भरत कर शील सनेहु, भानि साधते समय विदेहु। राम सखा निषाद राज से प्रेम के साथ मिलकर भरत जी ने कुशल मंगल और क्षेम पूछी। भरत जी का शील प्रेम देखकर निषाद उस समय विदेह हो गया, अर्थात प्रेम मुग्ध होकर देह की सुध भूल गया। सकुच स्नेह मोद मन बाढ़ा, भरत ही चितवत कटक ठाड़ा। हरि धीरज पद बंदी बहोरी, विनय प्रेम करत कर जोरी। उसके मन में संकोच प्रेम और आनंद इतना बढ़ गया कि वह खड़ा खड़ा एक टकटकी लगाए भरत जी को देखता रहा। फिर धीरज धरकर भरत जी के चरणों की वंदना करके प्रेम के साथ हाथ जोड़कर विनती करने लगा। कुशल मूल पद पंकज पेखी, मैं त्यों काल कुशल निज लेखी। अब प्रभु परम अनुग्रह तोरे, सहित कोटि कुल मंगल मोरे। हे प्रभु, कुशल के मूल आपके चरण कमलों के दर्शन कर मैंने तीनों लोकों में अपना कुशल जान लिया। अब आपके परम अनुग्रह से करोड़ों कुलों पीढ़ियों सहित मेरा मंगल अर्थात कल्याण हो गया। समुझ मोर कर तूत कुल, प्रभु महिमा जी अवयोई। जो न भजे रघुवीर पद, जगत विधि वंचित सोई। मेरी करतूत और कुल को समझकर और प्रभु श्री रामचंद्र जी का महिमा को मन में देख विचार कर, अर्थात कहा तो मैं नीच जाति और कहा और नीच कर्म करने वाला जीव और कहा अनंत कोटि ब्रह्मांडों के स्वामी भगवान श्री रामचंद्र जी पर उन्होंने मुझे जैसे नीच को भी अपनी अहेतुकी पावत अपना लिया। यह समझकर जो वीर श्री राम जी के चरणों का भजन नहीं करता वह जगत में विधाता के द्वारा ठगा गया है। कपटी कायर कुमति कुजाति, लोक वेद बाहिर सब भांति। राम कीन आपन तबहि ते, भयउ भुवन भूषण तबहि ते। मैं कपटी कायर कुबुद्धि और कुजाति हूँ और लोक वेद दोनों से सब प्रकार बाहर हूँ, पर जिससे श्री रामचंद्र जी ने मुझे अपनाया तभी से मैं
जब से श्री रामचंद्र जी ने मुझे अपनाया तभी से मैं विश्वास का भूषण हो गया। देखी प्रीत सुनी विनय सुहाई, मिलो बहोरी भरत लघु भाई, कहीं साध निज नाम सुबानी, सादर सकल जुहारी रानी। निषाद राज जी की प्रीति को देखकर और सुंदर विनय सुनकर फिर भरत जी के छोटे भाई शत्रुघ्न जी उससे मिले। फिर निषाद ने अपना नाम ले लेकर सुंदर नम्र और मधुर वाणी से सब रानियों को आदर पूर्वक जोहार की। जान लखन समदेहि असीसा, जियहु सखी जियहु सुखी से लाख बरीसा। नीरा की निषाद नगर नर नारी, भये सुखी जनु लखन निहारी। रानियां उसे लक्ष्मण जी के समान समझकर आशीर्वाद देती हैं कि तुम 100 लाख वर्षों तक सुखपूर्वक जियो। नगर के स्त्री पुरुष निषाद को देखकर ऐसे सुखी हुए मानो लक्ष्मण जी को देख रहे हो। कहीं लहू एहि जीवन लाहू, भेटू राम भद्र भरि बाहू। सुनि साधु निज भाग बढ़ाई, प्रमुदित मन लई चलहु लवाई। सब कहते हैं कि जीवन का लाभ तो इसी ने पाया है जिसे कल्याण स्वरूप श्री रामचंद्र जी ने भुजाओं में बांधकर गले लगाया है। निषाद अपने भाग्य की बड़ाई सुनकर मन में परम आनंदित सबको अपने साथ लिवा ले चला। सनकारे सेवक सकल चले स्वामी रुख पाई, घर तरु तर सर बाग बन बास बनाए निजाई। उसने अपने सब सेवकों को इशारे से कह दिया कि स्वामी का रुख पाकर चली और उन्होंने घरों में वृक्षों के नीचे, तालाबों पर तथा बगीचों और जंगलों में ठहरने के लिए स्थान बना दिए। सिंहबेरपुर भरत दीख जब भेसने, सब अंग शिथिल तब सोहत दिए। निषाद लागू जनु तनु धरे विनय अनुरागू। भरत जी ने जब सिंहबेरपुर को देखा तब उनके सब अंग प्रेम के कारण शिथिल हो गए। वे निषाद को लगा दिए, अर्थात उसके कंधे पर हाथ रखे चलते हुए ऐसे शोभा दे रहे हैं मानो विनय और प्रेम शरीर धारण किए हुए हो। ए विधि भरत सेनु सबु संगा, देखे जाय जग पावनी गंगा। राम घाट कह कीन प्रणामू, भामनु मगनु मिले जनु रामू। इस प्रकार भरत जी ने सब सेना को साथ में लिए हुए जगत को पवित्र करने वाली गंगा जी के दर्शन किए। श्री राम घाट को जहाँ श्री रामचंद्र जी ने स्नान ध्यान की थी प्रणाम किया। उनका मन इतना आनंद मग्न हो गया मानो उन्हें स्वयं श्री रामचंद्र जी मिल गए हों। करहि प्रणाम नगर नर नारी, मुदित ब्रह्ममय बारी निहारी। करि मज्जनु मांगहि कर जोरी, रामचंद्र पद प्रीति न थोरी। नगर के नर नारी प्रणाम कर रहे हैं और गंगा जी के ब्रह्म रूप जल को देख देख कर आनंदित हो रहे हैं। गंगा जी में स्नान कर हाथ जोड़कर सब यही वर मांगते हैं कि श्री रामचंद्र जी के चरणों में हमारा प्रेम कम न हो, अर्थात बहुत अधिक हो। भरत कहूँ सुर सरित रेणु, सकल सुखद सेवक सुरधेनु। जोरी पानी बर मांगो एहू, श्री राम पद सहज सनेहू। भरत जी ने कहा, हे गंगे, आपकी रज सबको सुख देने वाली तथा सेवक के लिए तो कामधेनु ही है। मैं हाथ जोड़कर यही वरदान मांगता हूँ कि श्री सीताराम जी के चरणों में मेरा स्वाभाविक प्रेम हो। ए विधि मज्जनु भरत करी, गुरु अनुशासन पाई। मातु नहाने जानी सब डेरा चले लवाई। सीताराम चरण रति मोरे, अनुदिन बढ़ई अनुग्रह तोरे।